जल्दी से बैग लेकर घर चलता हूँ। अबे नीचे देख ये भाई। स्कूटर आगे क्यों नहीं बढ़ रही? चलो नीचे उतर कर देखता हूँ। अरे यहाँ तो कुछ भी नहीं है, फिर ये आगे क्यों नहीं बढ़ रही? ओह अरे बाप रे, जोर मुझे से मार मारा। के कौन भाग गया? आसपास तो कोई है भी नहीं। बाप रे, ये तो बर्दाश्त के बाहर हो गया। आज तो उस चुड़ैल औरत को वहीं घुस के मारूंगा। अरे मुझे मारना इतना आसान नहीं है। जब तक तू अंदर अबे जाएगा स्कूटर तब लेकर तक मैं भाग तेरा गई स्कूटर भाई। भी लेकर भाग जाऊंगा। अरे बाप रे, ये चुड़ैल औरत तो मेरा स्कूटर लेकर भाग गई। अब मैं बिना स्कूटर के घर कैसे जाऊंगा?